सेवा जौहर दोस्तों, मैं योगेंद्र नेताम आप लोगों का स्वागत करता हूं फिर से एक नए वीडियो के साथ। तो चलिए देखते हैं मेंद्री घुमर वाटरफॉल। खाई है और बारिश के दिनों में से यहाँ एक पतली धारा गिरती है बारिश की, जो अभी शायद देखने को मिलेगी, पता नहीं, तो दिखाएंगे आपको।